आप लोगों को तो हिकअप्स यानी हिचकी आई होगी, पर क्या आपने कभी सोचा है कि हिचकी क्यों आती है? हिचकी आने की कई वजह हो सकती हैं। इसमें कुछ शारीरिक होता है तो कुछ मानसिक। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नर्वस सिस्टम और डायफ्राम में दिक्कत आती है। हिकअप्स होते हैं इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम। डायफ्राम वो भाग है जो कि हमारे चेस्ट और एब्डोमेन को अलग करता है और जो ब्रीदिंग में बहुत हेल्प करता है। और हिचकी इसलिए भी होती है क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी में खाना खाते हैं या अल्कोहल पीने से या फिर ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं तो हिचकी होती है। कुछ केसेस में हिचकी कुछ मिनट तक रहता है, पर कुछ हिचकी कुछ महीनों के लिए भी होती है जिसमें वेट लॉस होता है और जो कि मेडिकल सिचुएशन है।